हेलो दोस्तों, आप सभी के मन में एक डर रहता है कि हम लैपटॉप में रैम कैसे लगाएं। डेस्कटॉप में रैम लगाना तो काफ़ी आसान समझ में आता है, मगर लैपटॉप में रैम लगाने में कई लोगों को बहुत सी प्रॉब्लम्स फेस होती हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि लैपटॉप में रैम कैसे लगाई जाती है। आप देख सकते हैं हमारे इस लैपटॉप में 2 GB की रैम इंस्टॉल्ड है। हम इस 2 GB की रैम को 4 GB की रैम में अपग्रेड करेंगे। तो आपका स्वागत है मेरी इस वीडियो में। तो आइए अब देखते हैं रैम को कैसे लगाते हैं। सबसे पहले लैपटॉप के बैक पैनल को हमें ओपन करना है। लैपटॉप के बैक में जितने भी स्क्रूज हैं इन सबको केयरफुली ओपन करें। कोई सा भी स्क्रू यहाँ पे छूटना नहीं चाहिए दोस्तों, नहीं तो लैपटॉप का बेस बेंड हो सकता है और ब्रेक हो सकता है। तो आप केयरफुली अच्छे से देखते हुए पूरे स्क्रूज को हटा लें। स्क्रू को हटाने के बाद आप एक माइनस वाला टूल्स ले करके उसको हल्का हल्का सा आप उभारेंगे। आप देख सकते हैं इस प्रकार से बेस बॉडी से को छोड़ देता है। आप यह काम केयरफुली करें, ज़्यादा जल्दीबाजी इस कार्य में ना दिखाएं। अब आप देख सकते हैं हमारा मदरबोर्ड हमारे सामने है। मदरबोर्ड में कुछ भी कार्य करने से पहले दोस्तों बैटरी का कनेक्शन अवश्य हटा दें, नहीं तो बोर्ड में अगर कुछ भी पॉइंट अगर शॉर्ट हो गया तो हमारा बोर्ड डेड हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमने उसको हटा दिए हैं। बोर्ड में सामने रैम का कनेक्शन नहीं है, इस वजह से हम बोर्ड के बैक साइड में उसको देखेंगे। यह भी मैंने VGA केबल निकाल दिया हूँ। ये अपने लैपटॉप की हार्ड डिस्क है, इसे भी ज़रूर निकाल दें। हार्ड डिस्क निकालते समय ध्यान दें कि गिरे ना। ये बोर्ड में कसे हुए स्क्रूज हैं, इन्हें भी आप अलग कर दें। ये अभी हम इसका स्पीकर का कनेक्शन निकाल रहे हैं और साथ ही इसमें वाईफाई का कार्ड लगा है, जिसको मैं अभी खोल रहा हूँ वो वाईफाई कार्ड है दोस्तों। आप इसे भी अलग कर दें। इसका कीबोर्ड का कनेक्शन है, ये आप देख सकते हैं। कीबोर्ड का कनेक्शन भी हमने निकाल दिए हैं। अब ये अपनी रैम है, आप देख सकते हैं ये 2 GB की रैम है जो कि इसमें पहले से इंस्टॉल है। अब हम इसको पूरा क्लीन कर लेंगे। दोस्तों हमें इसमें ज़रा भी संकोच या उसकी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जैसे अपन डेस्कटॉप में सावधानीपूर्वक रैम इंस्टॉल करते हैं वैसे ही आप लैपटॉप में भी सावधानीपूर्वक रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके लिए बस आपको पूरी वीडियो ध्यान से देखना है। अब हमारे पास जियोनिक्स की रैम है जो कि 4 GB की DDR3 रैम है। हम इसके अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। अब आप देखिएगा ये रैम हम इसे यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। रैम इंस्टॉल्ड हो चुकी है। दोस्तों हम जो भी पार्ट्स सेल करते हैं उसमें डेट एंड साइन ज़रूर करते हैं ताकि हमें उस पार्ट्स की डेट पता रहे। अब आप बारी बारी इसके जितने भी कनेक्शन आपने निकाले रहे उन सभी कनेक्शनों को प्रॉपर तरीके से सेट करेंगे। इसमें कोई भी कनेक्शन आप छोड़ें ना, इसलिए इन जगहों पे बस ध्यान देना ज़रूरी है कि हमने कहाँ से स्क्रू निकाले रहे। दोस्तों लैपटॉप हो या डेस्कटॉप हो, कंपनी कभी भी स्क्रू या कुछ भी कंपोनेंट बिना मतलब का लगा के नहीं देती है। तो जो भी चीज़ अपन इससे स्क्रू निकालें या जो भी कंपोनेंट इससे निकालते हैं उनका लगना ज़रूरी है, नहीं तो आपका लैपटॉप प्रॉपर वर्किंग नहीं करेगा। ये इसका कीबोर्ड का कनेक्शन है, इसे लगा करके क्लिप पुश कर दिए हैं। ये आप देख सकते हैं इसके स्पीकर का कनेक्शन है, वो माउस का कनेक्शन है। ये VGA केबल जो हम लगा रहे हैं, हमारे VGA का कनेक्शन भी हो गया है। अब लास्ट में हम इसमें बैटरी का कनेक्शन लगाएंगे। बैटरी का कनेक्शन लगाने के बाद इसमें हार्ड डिस्क सेट करेंगे। हार्ड डिस्क लगाने के लिए बस इसको थोड़ा सा पुश करना है। ये इसका बेस है जो हमने शुरुआत में खोल के अलग किए थे, इसे भी अच्छे से साफ़ वगैरह कर लें। इसे रखते समय बस सावधानी रखें दोस्तों, ताकि इसके कुछ भी पॉइंट्स ब्रेक ना हो। इनमें बहुत बारीक बारीक लॉक होते हैं,
हालांकि ये कोई कठिन कार्य नहीं है इसको लगाना, बस आप थोड़ी सी सावधानी रखें ताकि किसी भी प्रकार का अपने लैपटॉप के साथ टूट फूट ना होने पाए। इसमें हमने 2 GB की रैम हटा करके 4 GB की रैम इंस्टॉल कर दिए हैं। कस्टमर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स में रहे, उनका विंडो 10 2 GB की रैम पे चल नहीं रहा था और उनका बजट SSD के लिए नहीं हो रहा था। इसलिए हमने बोले कि अगर आप 4 GB रैम कर लेंगे तो भी आपका काम हो सकता है। अब आप देख सकते हैं हम इसमें रैम इंस्टॉल कर चुके हैं। आपने देखा दोस्तों, लैपटॉप में भी रैम लगाना कोई कठिन कार्य नहीं है, बस थोड़ी सी सावधानी रखी जाए तो ये सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से हो जाती हैं। वीडियो से अगर कुछ भी सीखने मिला हो दोस्तों तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब आप देख सकते हैं इसकी प्रॉपर्टी में इसमें 4 GB की रैम इंस्टॉल हो चुकी है। आप प्रॉपर्टी में देखेंगे 4 GB की रैम शो हो रही है। तो बस इतना ही आसान है दोस्तों, बस वीडियो को प्रॉपर तरीके से आप देखें और केयरफुली अपने PC या लैपटॉप में रैम अपडेट करें। धन्यवाद दोस्तों।